बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रायोनिया का ताल्लुक प्लांट ग्रुप से है। ये मेडिसिन एक प्लांट से तैयार की जाती है। इसकी अलामात आहिस्ता आहिस्ता आती हैं। सिम्टम्स कम्स स्लोली, सडन ऑनसेट नहीं है इसके अंदर। इंसानी जिस्म पर अगर देखें तो इसका असर मेम्ब्रेन्स पर नज़र आता है। ये म्यूकस मेम्ब्रेन्स हैं, जो साइनोवियल मेम्ब्रेन्स हैं, मेनिंजेस हैं, सीरस मेम्ब्रेन्स हैं, इन पर इसका असर नज़र आता है। अब इसकी जब हम ड्रग पिक्चर देखते हैं तो वो एक लफ्ज़ के गिर्द घूमती नज़र आती है, और वो लफ्ज़ क्या है? ड्राइनेस। किसकी ड्राइनेस? मेम्ब्रेन्स की ड्राइनेस। ड्राइनेस ऑफ मेम्ब्रेन्स। बॉडी के अंदर जो झिल्लियाँ हैं जिन्होंने ऑर्गन को कवर किया हुआ है, डिफरेंट ऑर्गन्स को, या जॉइंट्स के अंदर जो झिल्लियाँ हैं उनमें फ्लूइड होता है। अब ये झिल्लियाँ वो फ्लूइड बना रही होती हैं, ये मेम्ब्रेन्स वो फ्लूइड बना रही होती हैं, और इन फ्लूइड्स की सिक्रीशन कम हो जाती है जब इन मेम्ब्रेन्स के फंक्शनल डिस्टर्बेंसेस आती हैं। अब ड्राई मेम्ब्रेन्स की जितनी अलामात होंगी ड्राई मेम्ब्रेन्स होने की वजह से, वो अलामात हमें ब्रायोनिया के अंदर मिलती हैं, इसकी ड्रग पिक्चर के अंदर मिलती हैं। जैसे मेनिंजेस ड्राई होती हैं तो वर्टिगो, नोजिया, फेंटनेस ऑन राइजिंग, जब वो उठता है तो उसको फेंटनेस होती है, फिर चक्कर आते हैं, नोजिया होता है उठते वक्त, फेंटनेस। सर दर्द आते हैं, सर जैसे फट रहा है, सब कुछ बाहर आ जाएगा, जैसे हथौड़े से मारा गया है। आगे चलें तो मुंह की खुश्की नज़र आती है, ज़ुबान, होंठ, गला सब खुश्क होते हैं। एक्सेसिव थर्स्ट नज़र आती है इसके अंदर। थर्स्ट फॉर लार्ज ड्रॉट्स, एक वक्त में ज़्यादा पानी पीता है, लंबे वक्फे के बाद पानी पीता है लेकिन एक वक्त के अंदर ज़्यादा पानी पीता है। फिर इसका मुंह ऐसे हरकत कर रहा होता है जैसे कुछ चबा रहा है। माउथ इन कॉन्स्टेंट मोशन एज इफ चूइंग समथिंग। अब जब मुंह ऐसे हरकत कर रहा होता है तो स्लाइवा की सिक्रीशन हो रही होती है। अब ये इसकी मूवमेंट इस वजह से है मुंह की, क्योंकि मुंह ड्राई हो रहा है। जब वो मुंह को मूव करेगा तो स्लाइवा रिलीज़ होगा और इसको उस वक्त आराम महसूस होगा। तो इसलिए इसके मुंह की इस तरह की हमें मूवमेंट देखने में मिलती है जैसे वो कुछ चबा रहे हो, ये इस खुश्की की वजह से, ताकि सलाइवा बने। फिर इसके अंदर खुश्क खांसी नज़र आती है जो रात को शिद्दत इख्तियार करती है, क्योंकि रात के वक्त ज़ाहिर है वो पानी तो नहीं पी सकता बार बार, तो वो फिर जब ड्राई हो जाती हैं ज़्यादा मेम्ब्रेन्स तो फिर वो खुश्क खांसी शिद्दत इख्तियार करती है, एग्रेवेशन नज़र आती है। पेशेंट उठ के बैठ जाता है, लंबी लंबी सांसें लेता है। कि डाइजेस्टिव सिस्टम की ड्राइनेस की वजह से जो फूड स्टमक के अंदर जाता है उसमें ज़ाहिर है म्यूकस कम रिलीज़ होगा, तो उसको स्टमक के अंदर पत्थर का एहसास होता है, स्पेशली खाने के बाद उसे ऐसे लगता है जैसे स्टमक के अंदर पत्थर पड़ा हुआ है। प्रेशर इन स्टमक आफ्टर ईटिंग एज इफ़ अ स्टोन। फिर इसी की वजह से, ड्राइनेस की वजह से उसे कॉन्स्टिपेशन होती है, कब्ज़ होती है, स्टूल्स उसके ड्राई होते हैं, हार्ड होते हैं। फिर जॉइंट्स को, मसल्स को देखते हैं तो उनमें भी स्टिफनेस मिलती है, रेडनेस मिलती है, पेन्स मिलते हैं, हॉट स्वेलिंग्स नज़र आती हैं। क्यों? क्योंकि साइनोवियल फ्लूइड उसका ड्राई हुआ है। ये नेक में उसको पेन्स मिलते हैं, नीज़ में, पाँव पे स्वेलिंग है, रूमेटिज़म है। ये ख़वातीन में मेंस्ट्रुअल साइकिल इरेगुलर होता है और साइकिल के वक्त एपिस्टेक्सिस की शिकायत नज़र आती है। लीवर या डाइजेस्टिव सिस्टम के मसले की बात करें तो गैस्ट्रोहेपेटिक कॉम्प्लिकेशंस आती हैं, ठीक है, स्टमक की साथ लीवर की कॉम्प्लिकेशंस आती हैं, इनके साथ रूमेटिज़म मिलता है। फिर एक स्टेज से आगे बढ़कर ड्रॉप्सिकल इफ्यूजन्स आती हैं साइनोवियल एंड सीरस मेम्ब्रेन्स के अंदर, और इसमें ज़्यादा जो मरीज़ की साइड इफ़ेक्ट होती है वो राइट साइड ज़्यादा इफ़ेक्ट होती है। इन सब के साथ जो दर्द मिलते हैं वो प्रेसिंग पेन्स हैं, जैसे दबाया जा रहा है। क्रशिंग पेन्स हैं, क्रश किया जा रहा है, कुचला जा रहा है। स्टिचिंग पेन्स, स्टीयरिंग पेन्स हैं, चीरने फाड़ने जैसे दर्द, चीरा फाड़ा जा रहा है ऑर्गन को। अब जब हम इनकी मोडेलिटीज़ देखते हैं इसके अंदर, ब्रायोनिया के पेशेंट के अंदर, तो जो जोड़ों के दर्द हैं या जितने भी दर्द हैं वो मूवमेंट से एग्रेवेशन होती है उनके अंदर, हरकत से वो दर्द ज़्यादा हो जाते हैं। ये गर्मियों में वो दर्द ज़्यादा हो जाते हैं, वार्म वेदर में, वार्म रूम में ज़्यादा होते हैं। अब क्यों ज़्यादा होते हैं? क्योंकि उनके अंदर फ्लूइड कम है। जब फ्लूइड कम है वो मूव करेगा, जॉइंट्स, बोन्स जो हैं वो एक बोन दूसरी बोन के साथ टकराएगी, इसकी वजह से उसको दर्द ज़्यादा होगा। गर्मियों में वैसे ही डिहाइड्रेशन हो रही होती है, गर्मियों में फ्लूइड मज़ीद ड्राई हो जाएगा तो उसको एग्रावेशन सामने आएगी।
रिस्क फैक्टर्स इसके वही हैं जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं बेलाडोना के अंदर, आर्सेनिक के अंदर। ब्रायोनिया एक बहुत बड़ी मेडिसन है, बहुत बड़ी मेडिसन है। ड्राइनेस, कहीं पर भी मेम्ब्रेन्स की ड्राइनेस है वहाँ पर ब्रायोनिया इस्तेमाल होती है। अब मैंने हेड टू टो डिटेल्स में बात नहीं की, लेकिन जहाँ पर भी आपको ड्राइनेस मिलती है, मेम्ब्रेन्स की ड्राइनेस मिलती है, उन वर्स होती है कंडीशन मोशन से, हरकत से, हॉट वेदर में, वहाँ पे ब्रायोनिया मेडिसिन बनेगी। ब्रायोनिया मेम्ब्रेन्स पर असर करती है कि इनके फंक्शंस को, इनकी सिक्रीशंस को नॉर्मल करती है, उस पर काम करती है, ड्राइनेस ख़त्म करती है। तो जब ड्राइनेस ख़त्म होगी तो बाकी जो दर्द और बाकी मसाइल आ रहे हैं वो खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं। ब्रायोनिया क्या है? ड्राइनेस ऑफ मेम्ब्रेन्स। एग्रावेशन जो हमें मिलती है वो मिलती है एग्रावेशन बाय मूवमेंट, हरकत करने से, और गर्म मौसम में प्यास मिलती है इसके अंदर इस खुश्की की वजह से, एक वक्त में ज़्यादा पानी पीता है और इसके मरीज़ को दबाने से आराम मिलता है, एमिलियोरेशन बाय प्रेसिंग। जब हम इसकी कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन्स देखते हैं तो वो है रस्टॉक्स, एलोमिना, नेट्रोम्योर और काली कार्ब। ब्रायोनिया को कैलकेरिया कार्ब के साथ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर हमने ब्रायोनिया दी हुई है पेशेंट को और कैलकेरिया कार्ब की पिक्चर आ रही है, या कैलकेरिया कार्ब दी हुई है, ब्रायोनिया की पिक्चर आ रही है, तो बीच में कोई और मेडिसिन इस्तेमाल करवा देनी चाहिए पहले, उसके बाद फिर दूसरी मेडिसिन देनी चाहिए। चलें जी, ये थी ब्रायोनिया, ड्राइनेस ऑफ मेम्ब्रेन्स, एग्रावेशन बाय मूवमेंट, बाय हॉट वेदर, एमिलियोरेशन बाय रेस्ट, बाय प्रेसिंग, और थर्स्ट इसके अंदर मिलती है। नेक्स्ट मेडिसिन जो है मेरे पास वो है जी एपिकॉक। इजाज़त दें इस दुआ के साथ, अल्लाह हमारे नसीब, हमारे मुकद्दर अच्छे करे, हमारे लिए आसानियाँ करे और हमें आसानियाँ बांटने की तौफीक दे। अल्लाह हाफिज़।